बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मगरबी हवाओं के सिलसिले खलीज बंगाल और बहिरा अरब से आने वाली नम आलूद हवाओं के बायस आज शाम रात मुल्क के कौन कौन से इलाकों में गरज चमक के साथ बारिश तेज आंधी का इम्कान। बड़ी अपडेट के साथ हाजिर हूँ। मौसम की हर अपडेट से बाखबर रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। बहुत शुक्रिया। वेदर ताज़ा तीन रिपोर्ट के मुताबिक आज शाम रात के औकात जनूब मशरकी और ज़ेरी सिंध, जनूबी पंजाब और बलोचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में गरज चमक के साथ बारिश और तेज आंधी का इम्कान है। 1 जुलाई तक मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में रोजाना की बुनियाद पर बारिशें कहीं ना कहीं जारी रहेंगी। ताहम 2-3 जुलाई से मानसून सिस्टम पूरे पाकिस्तान को अपनी चपेट में ले लेगा, जिसकी वजह से मूसलाधार बारिशों का सिस्टम शुरू हो जाएगा, जो कि आने वाले कई रोज तक जारी रहने से सैलाबी सूरत पैदा होने का इम्कान है। ताहम ताज़ा तीन रिपोर्ट के मुताबिक आज शाम रात मरी गलियात, रावलपिंडी, झेलम, अटक, चकवाल, तलागंग, मियांवाली, गुजरांवाला, गुजरात, नारवाल, सियालकोट, लाहौर, डेरा गाजी खान और जनूबी पंजाब में शाम रात के औकात में बहावल नगर, रहीम यार खान, राजनपुर और आसपास के इलाकों में कहीं कहीं बारिश का इम्कान। मिट्टी, इस्लामकोट, थरपारकर, नगर पारकर, उमरकोट, सांगड़, मीरपुर खास, बदीन समेत जेरी सिंध के इलाकों और कराची समेत साहिली इलाकों में भी कहीं कहीं बारिश और आंधी का इम्कान। कोहाट, वजीरस्तान, मानसरा, दीर, सवात समेत खैबर पख्तूनख्वा के बालाई बस्ती इलाकों और ज़ोब, आरखंड, डेरा बुगटी, खुजदार, अवारान, लसबेला समेत बलोचिस्तान के साहिली इलाकों में कहीं कहीं गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। हाजिरों की नई रिपोर्ट के साथ अल्लाह हाफिज़।